रात की ट्रेन में सब पैसेंजर सो रहे थे। बस एक अंकल कंटिन्यूस खर्राटे मार रहे थे। एक पैसेंजर ने इरिटेट होकर कहा, भाई साहब थोड़ा धीरे सो जाइए। अंकल उठकर कामली बोले, मैं ट्रेन चालू होने से पहले ही सो जाता हूँ, खर्राटे मेरी स्पीड एक्सप्रेस है। दूसरा पैसेंजर बोला, तो प्लीज नेक्स्ट स्टेशन पे इंजन से जाके सो जाइए ताकि हम लोग सो सके। ट्रेन में स्लीपर क्लास का असली एडवेंचर खर्राटे फ्री एंटरटेनमेंट मिलता है। रॉ सूबा फ्रेश कॉमेडी के लिए सब्सक्राइब करो और हैप्पी मॉर्निंग मस्ती।